अरे क्या निकल जाता है। तो भाई खांसी गोली दे यार, बहुत खांसी हो रही है यार। भाई एक खांसी की टेबलेट दो। ये लो भाई खांसी की टेबलेट। A few moments later. अरे भाई कौन सी गोली दे देगा तूने? अरे खांसी बढ़ गई मेरी। अबे तूने तो बोला खांसी की गोली दे। अरे तू कौन सा डॉक्टर है भाई, खांसी बंद होने की देवे भाई। अरे मेरे फेफड़े पर नीचे हो गए बाप। अरे तो ऐसा बोलना भाई, इसकी खांसी बंद होने की टेबलेट दो भाई जल्दी, नहीं तो निकल जाएगा ये।